वेलकम बैक। खबर देंगे आपको, कराची जिला अस्पताल में खतरनाक बीमारी में मुब्तला दादू का मरीज पहुंच गया है। बीमारी में मुब्तला मरीज को खतरनाक किस्म की खांसी होती है जो 6 घंटे तक चलती है। इसी बारे में मजीद जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इम्तियाज चांडियो। इम्तियाज, बताइएगा कि इस मरज के हवाले से क्या मालूम हो सका है? जी, ये मखसूस और पुरस्कार एक बीमारी जिला दादू के जो सहराई इलाका भी आप कह सकते हैं, जिसमें जोही और उसके अतराफ में एक बीमारी सामने आई है जिसकी अब तक तशखीस नहीं हो सकी है। और ये अलामात उनकी इस तरह की हैं कि जो मरीज हैं उसमें खास तौर पर बच्चे और कम उम्र नौजवान जो हैं वो इसमें मुब्तला हो जाते हैं। इनमें एक ऐसी खांसी जो खुश्क खांसी की तरह है और मुसलसल वो खांसी चलती है। तकरीबन 6 घंटे तक एक मरीज खांस कर जब बेहोश हो जाता है, थोड़ी देर के बाद उनको फिर होश आता है और कुछ बेहतरी महसूस करता है, लेकिन दोबारा ये खांसी उसको तकलीफ देना शुरू करती है। उससे एक मरीज को जिला अस्पताल तक पहुंचाया गया है, जहां जो वहां के लोग हैं उन्होंने अब तक को बताया भी है और वो वीडियोस भी मौसूल हुई हैं अब तक को, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कम उम्र बच्चे और जो खास तौर पर नौजवान जहाँ हैं वो मुब्तला हैं और खांस के बहुत उनका हाल बुरा हो जाता है। और इस हवाले से जो जिला इंतजामिया है वो अब तक खामोश है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, जिनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो इस किस्म की पुरस्कार बीमारियों की निशानदेही करें और अपनी मेडिकल टीम्स भेजें उस इलाके में जहां ये बीमारी जो है वो नमूदार हुई है, जाहिर हुई है। उस हवाले से अब तक महकमा सेहत मुकम्मल तौर पर खामोश नजर आ रहा है, लेकिन लोग बहुत परेशान हैं और उनमें से एक मरीज को कराची जिला अस्पताल भेजा गया। अब तक ये तशखीस इसकी नहीं हो सकी कि इस बीमारी का नाम क्या है, किस किस्म की बीमारी है, लेकिन एक पुरस्कार वबा आप कह सकते हैं कि ये फैली हुई है इस वक्त डिस्ट्रिक्ट दादू में। ठीक है इम्तियाज, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया।